من يهده الله فلا ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أوصيكم بنفسي تقوى الله وطاعته كما أمرنا الله تعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم معزز سامعین کرام ہر قسم کی تعریف و توصیف بلائی و بزرگی عظمت و جلال اللہ رب العالمین کے لیے ہے بے شمار درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر بالخصوص اللہ کے آخر نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز سامعين الكرام الله رب العالمين کا بے پناہ شکر احسان ہے اللہ رب العالمین کا بڑا فضل و کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کے لیے ایسے مواقع ایسے اوقات عطا کرتے رہتا ہے جن کی اللہ رب العالمین کی ہاں بہت زیادہ اہمیت اور فضیلت ہوتی ہے انہی ایام میں سے یہ محرم کا مہینہ ہے لوگوں مسلسل 3 مہینے سے ہم حرمت والے مہینوں سے گزر رہے ہیں جن کی اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک بہت زیادہ عظمت اور تعظیم ہے جن کی بہت زیادہ اہمیت اور فضیلت ہے اور اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دنوں کے اندر نیکیاں کرنے پر اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے پر اٹھارا ہے یہ محرم کا مہینہ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا کہ یہ اللہ کا مہینہ ہے اللہ رب العالمین کا مہینہ ہے اللہ رب العالمین نے اس کو اپنی ذات کی طرف نسبت کر دی ہے اور اللہ رب العالمین جب کسی چیز کی اہمیت کو بتانا چاہتا ہے جب کسی چیز کی فضیلت کو بیان کرنا چاہتا ہے تو اس کو اپنی ذات کی طرف منسوب کرتا ہے بہت ساری چیزیں ہیں بہت سارے مہینے ہیں لیکن اللہ رب العالمین نے کسی مہینے کو یہ نہیں کہا کہ یہ اللہ کا مہینہ ہے صرف محرم کے مہینے کے تعلق سے بیان فرمایا اور یہی محرم کی فضیلت کے لیے کافی ہے اور یہی اس کی شرعی حیثیت ہے کہ لوگوں یہ محرم اللہ کا مہینہ ہے اللہ رب العالمین نے اس مہینے کو حرمت والا بنایا ہے تو لوگوں اس مہینے کے اندر تم زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کیا کرو اللہ رب العالمین کو یاد کیا کرو اللہ کی معصیت اور نافرمانی سے اپنے آپ کو بچائے رکھو اللہ رب العالمین بار بار یہ مواقع عطا نہیں فرماتا یہ مہینہ ختم ہو جائے گا پھر یہ عام دنوں کی طرح سب دن رہیں گے لیکن اللہ کے صحابہ کرام ہم اس آیت کی تفسیر کے اندر بیان فرماتے ہیں کہ ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہر فی کتاب اللہ کہ مہینوں کی تعداد اللہ کی کتاب میں 12 ہے اور ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں تو لوگوں فلا تظلموا فیہن انفسکم ان مہینوں کے اندر اپنے نفسوں پر ظلم و زیادتی مت کیا کرو
अल्लाह ने बयान फरमाया, ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, और यही सीधा और यही सही बात है और यही सीधा और दुरुस्त दीन है कि लोगों इन महीनों के अंदर अपने नफ्सों के ऊपर ज़ुल्म ज़्यादती मत किया करो। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान फरमाते हैं कि लोगों इस महीने के अंदर गुनाहों की सजा को बढ़ा दिया जाता है और नेकियों के अजर सवाब को भी दुगना कर दिया जाता है, बढ़ा दिया जाता है। ये आम दिनों की तरह नहीं है कि आम दिनों के अंदर आप गुनाह करेंगे तो उसकी सजा आपको जितना गुनाह है उतना ही मिलती है, लेकिन इस महीने के अंदर गुनाहों की सजा, इन हुर्मत वाले महीनों के अंदर गुनाहों की सजा को बढ़ा दिया जाता है और नेकियों के अजर सवाब को भी बढ़ा दिया जाता है। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कि इसको तक्वे के साथ जोड़ दिया कि इन महीनों की अजमत और तासीर वही लोग करते हैं जिनके दिलों के अंदर अल्लाह का डर और खौफ होता है। दूसरी जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया, ज़ालिका मन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फइन्नहा मिन तक्वल क़ुलूब, लोगों ये तुम्हारे दिलों के तकवे की अलामत में से है कि जो लोग अल्लाह की हुर्मत वाले महीनों की तादीम करते हैं, जिनके दिलों में अल्लाह का डर और खौफ होता है, वो इन अल्लाह के हुर्मत वाले अल्लाह के शायर की तादीम करते हैं, उनकी हुर्मत को पामाल नहीं करते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि ला तज़ालु हाज़िहि उम्मा बिखैरि मा अज़्ज़तु हक़्क़ तादीमिहा, काबा के ताल्लुक से बयान फरमाया, काबा ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का एक शिआर है, ये दीन इस्लाम का एक शिआर है। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि लोगों ये उम्मत बराबर खैर और भलाई पर रहे, जब तक ये लोग अल्लाह के शायर की तादीम करते रहेंगी, अल्लाह के अल्लाह ने जिन चीज़ों को हराम कर दिया है उनकी तादीम करते रहेंगी, और जब ये लोग उसकी हुरमत और तादीम को तबाह और बर्बाद कर देंगे, हलाक और उसको ज़ाय और बर्बाद कर देंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन इस कौम को हलाक और बर्बाद कर देंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, लोगों आज हुकूमत इस्लामिया का एक बड़ा तबका जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, इस हुर्मत की तादीम को, इस हुर्मत की अजमत और तादीम को बर्बाद करते हैं, उसको ज़ाय और बर्बाद करते हैं और इस्लाम को बदनाम करना चाहते हैं जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। हज़रत हुसैन की शहादत का वाक़े करबला का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, ये वाक़े करबला इस्लाम के मुकम्मल होने के 60 साल बाद जिसका इस्लाम के अंदर वजूद जो पेश आता है, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। इस दिन नवा मातम करना और इसको दीन का हिस्सा समझना, इससे इस्लाम का कोई ताल्लुक नहीं है। हज़रत हुसैन के अलावा उससे पहले बहुत सारे बड़े बड़े सहाबा की शहादत हुई, हज़रत उस्मान गनी को 40 दिन तक भूखा रखकर उनको शहीद कर दिया गया, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को शहीद कर दिया गया, इन लोगों की वफ़ात पर क्यों नहीं नौ मातम किया जाता है? सिर्फ हज़रत हुसैन की शहादत ही क्यों लोगों के नज़दीक इतनी अज़मत वाली है? उससे बड़े बड़े सहाबा जो अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए, उनकी शहादत पर नौ मातम क्यों नहीं मनाया जाता? दरअसल इसके अंदर शियों के जो इमामत का जो अकीदा है उसको जिंदा करने के लिए जो शियों के नज़दीक इमामत का अकीदा है वो इस बात को, इस अकीदों को जिंदा करने के लिए ये लोगों के दरमियान, मुसलमानों के दरमियान ये हज़रत हुसैन की शहादत का रोना रोते हैं, क्योंकि उनके तमाम अइमा का ताल्लुक हज़रत हुसैन की नस्ल से था। जो इमामत का जो अकीदा रखते हैं वो 12 इमामों का अकीदा, उनकी नस्ल का ताल्लुक हज़रत हुसैन की नस्ल से है, इसीलिए वो हज़रत हुसैन की शहादत को और ज़्यादा बढ़ाकर पेश करते हैं। वो यहूदी कौम जिसने शिया मजहब की बुनियाद रखी थी, अब्दुल्ला बिन सबा अल यहूदी, वो खुद इस जो शिया मजहब को नौहा मातम करने पर लगाकर वो लोग खुद इस महीने की बहुत ज़्यादा तादीम किया करते थे, वो खुद मुहर्रम के महीने की तादीम करते थे। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ लाते हैं तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या देखा कि यहूदी लोग आशूरा के दिन रोज़ा रखते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि यहूदी लोग क्यों इस दिन रोजा रखते हैं, तो बताया गया कि इस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को, उनकी कौम बनी इसराइल को फिरौन के जुल्म सितम से निजात दिलाई थी। इसकी खुशी में शुक्राने के तौर पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम रोजा रखा करते थे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि हम मूसा की पैरवी करने के ज्यादा हकदार हैं, हम भी रोजा रखेंगे
और यहूदियों की मुखालफत करते हुए 9 और 10 तारीख को रोजा रखेंगे या 10 या 11 तारीख को रोजा रखेंगे। यानी 10 के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि लोगों 10 मुहर्रम का रोजा तो रखना ही है, उससे पहले 9 मुहर्रम का रोजा यहूदियों की मुखालफत करने के लिए रखा जाए। ये खुद यहूदी जिन्होंने शिया मजहब की बुनियाद रखी थी वो खुद इन दिनों की अहमत तादीम करते हैं और मुसलमानों की एक बड़ी जमात को 9 मुहर्रम के ऊपर लगा दिया। लोगों वाकई करबला का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, वो एक वाकया था, एक तारीखी वाकया था, लेकिन उसको दीन इस्लाम का हिस्सा समझना ये बहुत बड़ी गलती है, क्योंकि इस्लाम तो उससे 60 साल पहले ही मुकम्मल हो चुका था। अगर इसकी कोई शरीय हैसियत होती तो अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको बयान फरमाते, बल्कि नौहा व मातम तो इस्लाम का हिस्सा ही नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया अरबउन फी उम्मती मिन उमूरिल जाहिलिया ला यतरकूनहुन्ना, कि 4 चीजें मेरी उम्मत के अंदर ऐसी पाई जाएंगी जिसका ताल्लुक जाहिलियत से है, जिसका ताल्लुक इस्लाम से है ही नहीं। अल-फख्र फिल अहसाब, हसब और नसब पर फख्र करना, हसब और नसब पर फख्र करना इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। वत्तअन फिल अंसाब, लोगों के ऊपर इल्जाम तराशी करना, लोगों के नसब के ऊपर उंगलियां उठाना, और इस्तिस्का बिन नजूम, और सितारों के जरिए से बारिश तलब करना, वह नियाहा और नौहा मातम करना इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बयान फरमाया कि जो लोग नौहा व मातम करते हुए जिनकी वफात हो जाती है अन्ना इहदु इजा लम तदु कबल मौतिहा, कि नौहा व मातम करने वाले अगर वो अपनी मौत से पहले अगर वो तौबा इस्तिगफार नहीं करते हैं, इस बुरे काम को नहीं छोड़ते हैं, तो लोगों का कयामत के दिन उनको डामर का लिबास पहनाया जाएगा, और ऐसा लिबास पहनाया जाएगा जो खारिश ज़दा होगा, जिसके पहनने से उनके बदन में खुजली होने लगेगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि जो लोग नौहा मातम करना नहीं छोड़ते हैं और इसी हालत में उनकी वफात हो जाती है, तो कल कयामत के दिन उनको डामर का लिबास और खारिश सदा लिबास पहनाया जाए, क्योंकि नौहा मातम करने वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन के फैसले पर एतराज करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के फैसले से राजी नहीं होते हैं, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के फैसले से नाराजगी का इजहार करते हैं। और एक दूसरी हदीस के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया लैस मिन्ना मन लतमल खुदूद व शक्कल जुयूब व दआ बिदअवल जाहिलिया, उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक ही नहीं है जो अपने चेहरे को नोचते रहता है, अपने गिरेबान को फाड़ते रहता है और चीख चीख कर नवा मातम करता है, नहीं समझना उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी नौहा व मातम करना जो मुहर्रम के महीने में होता है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात बिल्कुल मुखालिफ है, उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक है ही नहीं, तो कैसे ये चीज इस्लाम का हिस्सा हो सकती है। हज़रत उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान फरमाती है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी अबू सुफयान की लड़की, जब अबू सुफयान की वफात की खबर उनके पास पहुंचती है तो जब तीन दिन गुजर जाता है, तो 3 दिन गुजरने के बाद वो अपने चेहरे पर अपने बदन पर खुशबू लगाती है और ये कहती है कि लोगों उस औरत के लिए जायज़ नहीं है जो अल्लाह और उसके रसूल पर, जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखती है, कि वो किसी आदमी की मौत पर अपने शौहर के अलावा किसी की मौत पर 3 दिन से ज्यादा शोक मनाए, 3 दिन से ज्यादा शोक मनाना किसी औरत के लिए जायज नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी बयान फरमाती है कि किसी भी औरत के लिए, किसी भी मुसलमान के लिए ये चीज जायज ही नहीं है कि वो किसी मुसलमान किसी शौहर यानी अपने शौहर की वफात के अलावा अपने भाई की मौत पर या अपने वालिद की मौत पर 3 दिन से ज्यादा शोक मनाना जायज ही नहीं है। अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये तालीमात ना होती, वह हज़रत उम्मे हबीबा खुद बयान फरमाती है कि अल्लाह के रसूल की तालीम अगर ये नहीं होती तो मैं ये खुशबू नहीं इस्तेमाल करती, मैं भी और ज्यादा शोक मनाती और ज्यादा दिनों तक अपने वालिद की वफात का शोक मनाती, लेकिन अल्लाह के रसूल की तालीमात सबसे ज्यादा अहम है।
अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया कि 3 दिन से शोक मनाना जायज नहीं है। आज 120 साल, आज 100 साल से ज्यादा हो चुके हैं, मुसलमान उसी शोक, बहुत सारे लोग उसी शोक में लिपटे हुए हैं और लोग हर साल इसी शोक को मनाते रहते हैं जिसके इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। लोग इस महीने की सबसे अहम शर्की हैसियत यही है कि लोगों 10 मुहर्रम के दिन रोजा रखा जाए। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि रमजान के रोजे के बाद सबसे बेहतरीन रोजा अल्लाह के महीने मुहर्रम का रोजा है। तो लोगों इस महीने के अंदर ज्यादा से ज्यादा तुम लोग रोजा रखा करो, नफली रोजों का एहतमाम किया करो। यही सबसे बेहतरीन दीन है और यही सबसे बेहतरीन तालीम है। इसके अलावा अगर कोई दूसरा काम करता है उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। ताजिया अदारे की विधान, जो लोग ताजिया मनाते हैं, ये इसकी शुरुआत 360 हिजरी के अंदर इसकी बुनियाद रखी। तो उससे पहले के सहाबा किराम क्या था, उससे पहले जितने भी अइमा गुजरे हैं, सहाबा किराम गुजरे क्या, वो सही दीन पर नहीं थे। उन्होंने तो 360 साल तक कभी ताजिया बनाया ही नहीं, तो उनके दीन के तालुक से आप क्या कहेंगे। इसीलिए इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह बयान फरमाते हैं कि लोगों की मातमी मजलिसों की इस्लाम के अंदर कोई अहमियत नहीं है। अगर ये चीज सही होती तो सहाबा किराम और आइमा किराम इसको जरूर ब जरूर करते। लोगों जो अल्लाह के रसूल की सुन्नत पर अमल करने वाले होते हैं, वो अल्लाह के रसूल की सुन्नतों का एहतमाम करते हैं, जो अहले सुन्नत वल जमात होते हैं, जो सही इस्लाम वाले होते हैं, वो अल्लाह के रसूल की सुन्नतों को लाजिम पकड़ते हैं, वो बिदअतों का ईजाद नहीं करते, वो अपनी तरफ से दीन में नई नई बिदअतें नहीं करते जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह ने बयान फरमाया कि इन मातमी मजलिसों का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। लोगों, ये शिया मजहब जिसके ताल्लुक से, जिसकी बुनियाद यहूदियों ने रखी थी, इस्लाम को बदनाम करने के लिए, सहाबा इकराम को बदनाम करने के लिए, इस्लाम की तालीमात को कुरान पर हल्फ उठाने के लिए, कुरान को नाकिस और गैर मुकम्मल करार देने वाले ये शिया हजरात के अकायद के अंदर आज मुसलमानों के एक बहुत बड़ी जमात उनसे मुतासिर हो चुकी है। लोगों, इनके अकायद क्या है, इनके बारे में अगर इनसे दोस्ती करना, या ऐसी कौम है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह बयान फरमाते हैं कि लोगों, इस रूए जमीन के अंदर सबसे ज्यादा झूठ बोलने वाली कोई कौम है, कोई फिरका है, तो वो शिया फिरका है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह बयान फरमाते हैं जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। लेकिन लोग आज ये समझते हैं कि असल इस्लाम शिया मजहब के अंदर पोशीदा है। लोगों के दरमियान ये बातें फैलाई जा रही है, इंटरनेशनल पैमाने पर ये बात लोगों के दरमियान ये की जा रही है कि लोगों असल दीन तसव्वुफ और शिया के अंदर में पोशीदा है। दिन ब दिन ये बातें, ये ट्रेंड चल रहा है, अभी इसी बात को आम किया जा रहा है, जबकि इसका ताल्लुक इनके अकायद को ऊपर अगर आप गौर करेंगे तो लोगों आपको इनके मजहब की हकीकत बयान समझ में आ जाएगी। इनका जो इमामत का अकीदा है, जो ये कहते हैं कि 12 इमामों का जो अकीदा है, इनको ये लोग रसूलों से ज्यादा अफजल मानते हैं। कहते हैं कि ये इमाम, यानी जो हक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रसूलों को दिया था, वो हक इन्होंने अपने इमामों को दे दिया। कहते हैं कि ये उनका अकीदा ये है कि ये अल्लाह उसके रसूल के दरमियान वास्ता है, अल्लाह और उनके दरमियान ये वास्ता है, ये इनकी इनसे मदद मांगते हैं मुसीबत और परेशानियों के वक्त, इनके कब्रों की जियारत करते हैं। कहते हैं कि लोगों, हज करना काबा की तरफ नहीं जाना है, बल्कि उनके अइमा के कब्रों की जियारत करना, ये हज से ज्यादा अफजल अमल है। इनका जो हज होता है वो ईरान के अंदर होता है, वो वहां पर भी नहीं जाते, ये इनके अकायद है। सहाबा किराम को गाली देते हैं, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल के बाद तमाम सहाबा किराम काफिर हो गए थे, सिर्फ चंद सहाबा इस्लाम पर थे। ये उनका अकीदा है, सहाबा किराम को गाली देना, सहाबा किराम को बुरा भला कहना, खास तौर से हजरत अबू बकर और उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा को बुरा भला कहना, ये उनका बुनियादी अकीदा है। जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा यही है कि लोगों, अल्लाह के रसूल के बाद और तमाम अंबिया किराम के बाद इस हुए जमीन पर सबसे अफजल शख्सियत हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, उसके बाद हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। लेकिन ये लोग
कहते हैं सहाबा किराम को गाली देते कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने अल्लाह के रसूल की वफात के बाद तमाम सहाबा किराम काफिर हो गए, जबकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सहाबा किराम से तमाम सहाबा किराम से जन्नत का वादा किया था, रज़ियल्लाहु अन्हु व रज़ू अन्हु का खिताब दिया था कि अल्लाह उनसे राजी हुआ और वो अल्लाह से राजी हो गए, व कुल्लु वअदल्लाहुल हुस्ना और अल्लाह ने तमाम सहाबा किराम से जन्नत का वादा किया है। इसीलिए बयान फरमाते हैं कि फइन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फक़द इहतदौ, अल्लाह ने सहाबा किराम के तालुक से आयतें नाज़िल फरमाई, इनका अवसर दरअसल ये है कि लोगों अपने दीन को बदनाम करना है, दीन इस्लाम को खोखला करना है, इसलिए कि दीन इस्लाम की तालीमात हमारे पास अल्लाह सहाबा किराम के वास्ते से आई है, लोगों उनका उनका मकसद ये है कि सहाबा किराम को इतना ज्यादा बदनाम कर दिया जाए कि लोगों का दीन इस्लाम से एतमाद उठ जाए, कि जब लोगों को सहाबा पर एतमाद नहीं रहेगा तो अल्लाह के रसूल की हदीसों पर और उनके कुरान पर लोगों का एतमाद कैसे रह सकता है, क्योंकि हमारे पास तो जो दीन आया है वो सहाबा के वास्ते से आया है, हमारे पास जो कुरान मौजूद है वो सहाबा के वास्ते से मौजूद है। अगर सहाबा किराम को ही बदनाम कर दिया जाए, सहाबा किराम को ही काफिर कह दिया जाए, तो दीन इस्लाम की कोई बात कोई तालीम ही बाकी नहीं बचती। तो सहाबा किराम के ताल्लुक से लोगों के दिलों में नफरत पैदा करना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कि दिल का उम्मत लोगों को ऐसी उम्मत थी उसे जो भी गलतियां हुई वो गुजर चुकी है, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुमसे उनके अमाल के बारे में सवाल नहीं करेगा। अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया कि लोगों सहाबा को गाली ना दो, अगर तुम में का कोई शख्स अगर उहुद पहाड़ के बराबर भी अगर सोना खर्च कर दे तो वह सहाबा किराम के एक मुद आधा या एक किलो गेहूं चावल खर्च करने के बराबर भी नहीं पहुंच सकता। सहाबा किराम बहुत अजीम शख्सियत है, इनके ऊपर जरा पड़ा ये हमारे ईमान का हिस्सा है, अगर जिसके तालुक से जिसके दिल के अंदर सहाबा किराम के तालुक से नफरत पैदा हो वो मुसलमान हो ही नहीं सकता। इनका दूसरा अकीदा ये है कि लोगों ये लोग कुरान को मुकम्मल ही नहीं मानते, कहते हैं कि ये जो कुरान जो तुम्हारे दरमियान मौजूद है ये कुरान मुकम्मल नहीं है, इनमें से बहुत सारी ऐसी आयतें हैं जिसके अंदर हजरत अली की फजीलत बयान की गई है, जिसके अंदर हजरत अली की इमामत का तज़किरा है और 12 इमामों का तज़किरा है, वो चीजें यानी सहाबा किराम ने उसको हजफ कर दिया, उसको छुपा दिया, ये उनका अकीदा है कि कुरान 40 पारे थे, 10 पारे उनके इमाम मेहदी के पास मौजूद है, ये कुरान को मुकम्मल ही नहीं मानते। और ये भी अकीदा रखते हैं कि जो सहाबा किराम जो अल्लाह के रसूल की वही को लिखते थे, जो कुरान को लिखा करते थे, उस सहाबा किराम ने हजरत अली की फजीलत वाली आयतों को नहीं लिखा है, उसको छुपा दिया है, ये उनका अकीदा है। और ऐसे लोगों से दोस्ती करना, लोगों के साथ उठना बैठना, इनकी मजलिसों के अंदर शरीक होना, ये हमारे ईमान पर ये हमारे ईमान को खराब करने वाली चीज है। इसलिए ये यहूदियों का एक दूसरा फिरका है, इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कि लोगों तुम नसारा से दोस्ती कर लेना, लतजिदन्ना अशद्द अन्नास अदावतन लिल्लज़ीन आमनू लिल्यहूद वल्लज़ीन अशरकू, कि लोगों ये तुम्हारे ये यहूदी और ये मुशरिकीन ये तुम्हारे दोस्त हो ही नहीं सकते, तुम इनसे कितनी ज्यादा दोस्ती के लिए कहोगे लेकिन ये तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कि लोगों दोस्ती करना है तो सिर्फ मुसलमानों से करो, मुसलमानों के अलावा किसी और से दोस्ती करना ये तुम्हारे ईमान को खराब कर देने वाला है। وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ, जो उनके अलावा दूसरे लोगों से दोस्ती करता है वो उन्हीं में से होता है। तकिया का जो अकीदा उनके यहाँ है कि झूठ बोलना उनके दीन के अंदर जायज है, शिया लोगों के यहाँ झूठ बोलना जायज है, जबकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये इस्लाम की तालीमात के खिलाफ है। अल्लाह ने बयान फरमाया कि झूठ बोलने वालों का ठिकाना जहन्नम है, वही रुकियों में दिल लिल मुकद्दमीन, कि उस दिन झूठ बोलने वालों के लिए वायल है, जहन्नम की वादी है। और ये शिया लोग कहते हैं कि लोगों और दीन के अंदर झूठ बोलना जायज है, बल्कि ये कहते हैं कि अगर लोगों इज्जत चाहिए तो झूठ बोला करो, तकिया इख्तियार किया करो, यानी तुम अपनी जबान से झूठ बोल सकते हो, अगर तुम झूठ नहीं बोलोगे तो तुम जलील और रुसवा होगे, ये उनका अकीदा है। बल्कि वो कहते हैं कि झूठ बोलना अगर जो तकिया को छोड़ देता है, झूठ बोलना छोड़ देता है वो नमाज छोड़ने वाले की तरह है, ये उनका अकीदा है कि जिस दीन के अंदर अल्लाह उसे झूठ बोलना जो तमाम अकवाम के नजदीक चाहे वो किसी भी
मैं किसी भी कौन से ताल्लुक रखता हो, किसी भी दीन से ताल्लुक रखता हो, किसी भी मजहब से ताल्लुक रखता हो, किसी कौम के अंदर झूठ को इतनी अहमियत और फजीलत नहीं हासिल है जितनी ज्यादा अहमियत इन शिया लोगों के प्रति झूठ बोलने के लिए है। कोई भी कौम के लोग, किसी भी मजहब के लोग झूठ को बुरा समझते हैं, लेकिन ये शिया कौम ये कहती है कि झूठ बोलना इज्जत का काम है, अपने आप को बचाने के लिए झूठ बोल सकते हैं। ये लोग कहते हैं रजात का अकीदा, एक अकीदा अकीदा तो रजा है इनके नजदीक। ये लोग कहते हैं कि जिन लोगों ने हजरत अली पर जुल्म किया, उनकी इमामत को कसब कर लिया, या जिन लोगों ने अहले बैत को अहले बैत पर जुल्म ज्यादती की थी, कयामत से पहले उनके इमाम मेहदी आएंगे, जो तमाम साहबे किराम को जिन्होंने उन पर जुल्म किया था उनको उनकी कब्रों से निकाल कर उनको सजा देंगे, ये उनका अकीदा अकीदा तो रजा। ऐसे लोगों से दोस्ती करना, ऐसे लोगों के साथ उठना बैठना और ऐसे लोगों को अच्छा समझना, आज धीरे धीरे ये चीजें मुसलमानों के अंदर उनके ताल्लुक से मोहब्बत पैदा होते चली जा रही है। हमारे बच्चे उनकी मातमी मजलिसों को देखने के लिए दौड़ दौड़ कर जाते हैं। ये सब इन तमाम चीजों के अंदर शरीक होना लोगों ये बहुत कबीला गुनाहों में से है, इसलिए कि अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया ऐसे लोगों की तौबा नहीं है। अगर हमें इनकी मजलिसों में शरीक होते हैं, उनको देखने के लिए जाते हैं, इसकी वजह से उनके अकीदे को तकवीयत हासिल होती है, उनको मजबूती हासिल होती है। ऐसे लोगों का बायकॉट होना चाहिए, ऐसे लोगों से ताल्लुकात को खत्म करना चाहिए जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से भी बुरा भला कहते हैं। उनकी अजानें सुनिए जो बार बार चिल्ला चिल्ला कर कहते हैं कि लोगों अल्लाह के रसूल के बाद हजरत अली इमामत के सबसे ज्यादा हकदार थे। उनकी इमाम उनकी अजानों के अंदर ये चीज वो तीन वक्तों में चिल्ला चिल्ला कर कहते हैं, लेकिन लोगों को इस बात का एहसास ही नहीं है। वो इस बात की गवाही देते हैं जिस तरीके से हम अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह कहते हैं, वो यही बात कहते हैं कि हम इस बात की गवाही देते हैं कि अल्लाह के रसूल के बाद हजरत अली बगैर किसी वास्ते के खलीफा है, जबकि हमारा अकीदा ये है अल्लाह के रसूल हजरत अबू बकर की एक इमामत हदीसों से साबित है, अल्लाह के रसूल ने उनको अपने बाद अपना खलीफा मुकर्रर किया था, लेकिन ये लोग हजरत अबू बकर को हजरत अबू बकर के ताल्लुक से नफरत फैलाते हैं और उनके ताल्लुक से बुरा भला कहते हैं। ये आठ बुनियादी हकायक जिसको बयान किया गया है, लोगों इसके इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, इसकी कोई भी चीज इस्लाम से ज़रा बराबर मेल नहीं खाती और ये कुरान हदीस के बिल्कुल मुखालिफ है। तो इन बातों को समझिए और इनसे दोस्ती करने से दूर रहिए। इनसे सिर्फ इतना ही, यानी इनसे दिली मोहब्बत ना कीजिए, यानी कारोबार के हिसाब से आप तिजारत वगैरह के हिसाब से इनसे ताल्लुकात जोड़ सकते हैं, लेकिन दिल से उनकी ताज़ीम करना, दिल से उनकी इज्जत करना, ये तुम्हारे ईमान को खराब करने वाली चीज़ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें मुहर्रम की शरी हैसियत को समझने और उसके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। लोगों मुहर्रम की सिर्फ यही शरी हैसियत है कि इसकी ताज़ीम की जाए, अपने आप को गुनाह अपने आप को गुनाह करने से बचाया जाए और 10 मुहर्रम के दिन रोज़ा रखा जाए। आज बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि लोगों 10 मुहर्रम के दिन रोज़ा रखा जाए, लेकिन लोग क्या कहते हैं उस दिन और ज़्यादा खाने पीने का इंतजाम करते हैं। जो लोग जुलूस लेकर निकलते हैं उनके लिए दूध की सबीले शरबतों की सबीले लगाई जाती है, अच्छे अच्छे खानों का इंतजाम किया जाता है, जबकि अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया कि लोगों उस दिन रोज़ा रखा जाए, बिल्कुल उसके मुखालिफ अमल किया जाता है। और झूठी अमल गलत हदीस बयान की जाती है कि जो आशूरा के दिन अपने अहलो अयाल पर कुशादगी करेगा खाने पीने में, अल्लाह ताला साल भर उसके लिए कुशादगी करता है, जबकि अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया कि लोगों इस दिन रोज़ा रखा करो, इस दिन रोज़ा रखना एक साल के गुनाहों का कफारा है। ये अल्लाह के रसूल की तालीम है, इसके अलावा माह मुहर्रम की कोई और शरी हैसियत नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें दीन की बातों को समझने और उसके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिरु दुआना अल्हम्दुलिल्लाह।